तुमरी शरण तुम्हारी आसा, तुम ही सजन सुहेली, रख हो रखनहार दयाला, नानक कर की गोले। तुद या गए अरदास हमारी, जियो पिंड सब तेरा, काहु नानक सब तेरी वडियाई, कोई नाओ ना जाने मेरा। तीने ताप निवारण हारा, दुख हंता सुख रास, ताका बिघन ना को लागे, जाकी प्रभ आगे अरदास। हम अब गुण भरे एक गुण नाही, अमृत शाड बिख बिख खाई, माया मोह परम पै भूले, सुत दारा स्यों प्रीत लगाई। एक उत्तम पंत सुनियो गुर संगत, तेह मिलंत जम त्रास मिटाई। एक अरदास पाठ कीरत की, गुरु रामदास राखो हो शरणाई। परम सम्मान योग सच्चे पातशाह श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पावन पवित्र चरणों विच लवाई हाजरी, सर्वत संगत रसना सफल करियो, सत्कार सहित आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सच्चे सतगुरु जी ने बख्शिश कीती है, जो कि गुरु की पावन गोद विच बैठन लई आपां नूं भाई समा प्राप्त होया है। सो आओ रल मिल के सतगुरु जी दी पावन गुरबाणी दी कथा विचार नाल जुड़िए। काफ़ी समय तो उस परमात्मा दी बख्शिश होई है जो गुरु ग्रंथ साहिब जी दी लड़ीवार कथा चल रही है। कल आप जी ने सुनिया सुखमनी साहिब जी दूसरी अष्टपदी, इस विच सतगुरु जी ने नाम दी महिमा वर्णन कीती है कि नाम जपण दे नाल भाई की कुछ हुंदा है, किन्ना क फल है नाम जपण दा। इसे कथा नूं सतगुरु जी ने वचन कीते हन, सब ते उत्तम हर की कथा नाम सुनत दर्द दुख लथा।
ਇਹਦਾ ਭਾਵ ਅਰਥ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਕਥਾ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਕਥਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਥਾ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਤਮ ਹੈ। ਇਸੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਲੱਥ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਸੋ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਸਤਸੰਗੀ ਜਨੋ, ਕੱਲ ਜਿੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੋਂ ਵਿਛੜੇ ਸੀ, ਜਹਾਂ ਤ੍ਰਿਖਾ ਮਨ ਤੁਝ ਆਕਰਖੈ ਤਹਿ ਨਾਨਕ ਹਰ ਹਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਰਖੈ, ਦੂਸਰੀ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਪੌੜੀਆਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਸਨ। ਉਦੋਂ ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਵਚਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਓ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਗੁਰੂ ਬਚਨਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈਏ। ਮਨ ਦੀ ਇਕਾਗਰਤਾ ਅਤੇ ਰਸਨਾਂ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਵਾਸਤੇ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਜੀ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਭਗਤ ਜਨਾ ਕੀ ਬਰਤਨ ਨਾਮ, ਸੰਤ ਜਨਾ ਕੈ ਮਨ ਵਿਸ਼ਰਾਮ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭਗਤ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਭਾਈ, ਭਗਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਵਰਤਣ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਨਿੱਤ ਵਰਤੋਂ ਦੀ। ਵਾਰੀ ਸਰੀਰ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਲਈ ਜੋ ਵਰਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਹੈ। ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਕੈ ਮਨ ਵਿਸਰਾਮ, ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਜਨ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਹੀ ਵਾਸਾ ਹੈ। ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਭਗਤਾਂ ਨੇ, ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਪ੍ਰੀਤ ਪਾਈ ਹੈ। ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਦਾਸ ਕੀ ਓਟ, ਹਰ ਕੈ ਨਾਮ ਉਧਰੇ ਜਨ ਕੋਟ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਦਾਸਾਂ ਦੀ ਓਟ ਹੈ, ਸਹਾਰਾ ਹੈ, ਬਚਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਢਾਲ ਕਹਿ ਲਓ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਲਈ ਇੱਕ ਢਾਲ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਓਟ ਤੱਕੀ ਹੈ ਨਾਮ ਦੀ, ਇਸੇ ਨਾਮ ਦੇ ਕਰਕੇ ਕਰੋੜਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਹੋਇਆ। ਉਧਰੇ ਜਨ ਕੋਟ, ਕੋਟ ਕਹੀਏ ਕਰੋੜਾਂ, ਨਾਮ ਜਪਣ ਕਰਕੇ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਜੀਵ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੋ ਗਏ। ਹਰ ਜਸ ਕਰਤ ਸੰਤ ਦਿਨ ਰਾਤ, ਹਰ ਹਰ ਔਖਦ ਸਾਧਕ ਮਾਤ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਜਸ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਗਿਣਤੀ ਹੋਈ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਹੀ ਬੰਨਿਆ ਵੀ ਇਸ ਸਮੇਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਹਰ ਸਮੇਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਜਸ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਹਰ ਹਰ ਔਖਦ ਸਾਧਕ ਮਾਤ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਔਖਦ ਕਹੀਏ ਦਵਾਈ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਜਨ, ਗੁਰਮੁਖ ਜਨ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਹਨ, ਉਹ ਭਾਈ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਦਵਾਈ ਦਾ ਸੇਵਨ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਕਮਾਤ ਕਹੀਏ ਸੇਵਨ ਕਰਨਾ, ਵਰਤਣਾ ਚੀਜ਼। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਐਸੀ ਦਵਾਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਜਨ ਵਰਤਦੇ ਹਨ। ਹਰ ਜਨ ਕੈ ਹਰ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਜਨ ਕੀਨੋ ਦਾਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਕੋਲ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਕੋਲ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ। ਹਰ ਜਨ ਕੈ ਹਰ ਨਾਮ ਨਿਧਾਨ, ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਪਾਸ ਹੈ। ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲ ਗਿਆ? ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਜਨ ਕੀਨੋ ਦਾਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦਾਨ ਦੇਤਾ।
ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈ ਭੇਟਾ ਅਤੇ ਦਾਤਾ ਜਿਹੜਾ ਦੇਵੇ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਦਾਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਗੁਰਮੁਖੋਂ ਭੇਟਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਦਾਨੀ ਨਹੀਂ ਕਹਾ ਸਕਦੇ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੀ ਵੱਡਾ ਦਾਨੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਦਾਨ ਵਜੋਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਮੁਖ ਜਨਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਖਜ਼ਾਨਾ ਬਖਸ਼ ਦਿੱਤਾ। ਮਨ ਤਨ ਰੰਗ ਰਤੇ ਰੰਗ ਏਕੈ ਨਾਨਕ ਜਨ ਕੈ ਬਿਰਤ ਬਵੇਕੈ। ਮਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤਨ ਕਰਕੇ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਹੋਏ ਹਨ। ਕੌਣ ਰੰਗੇ ਨੇ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭਾਈ ਵਿਵੇਕ ਬਿਰਤੀ ਬਣ ਗਈ, ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਉਪਜੀਵਕਾ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਹੀ ਆਉਂਦਾ। ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਰਾਗ ਅਤੇ ਵਿਵੇਕ ਦੋਵੇਂ ਸਾਧਨ ਮੁੱਖ ਹਨ। ਬਿਰਤ ਵਿਵੇਕ ਹੈ, ਵੈਰਾਗ ਵੀ ਰੱਖਣਗੇ, ਵਿਵੇਕ ਤੋਂ ਭਾਵ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਸੁੱਚਤਾ ਵੀ ਰੱਖਣਗੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਅਤੇ ਤਨ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ। ਵੈਰਾਗੀ ਵੀ ਹਨ ਅਤੇ ਵਿਵੇਕੀ ਵੀ ਉਹੀ ਹਨ। ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਜਨ ਕਾ ਮੁਕਤ ਜੁਗਤ ਹਰ ਕੈ ਨਾਮ ਜਨ ਕਾ ਤ੍ਰਿਪਤ ਭੁਗਤ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਜੁਗਤੀ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੁਗਤੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖੋ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜੁਗਤੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਮੁਕਤੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਵੀ ਦਿੰਦਾ, ਜੁਗਤੀ ਢੰਗ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਦੱਸਦਾ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਰਹੀਏ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਹਰ ਕੈ ਨਾਮ ਜਨ ਕੋ ਤ੍ਰਿਪਤ ਭੁਗਤ, ਭੁਗਤ ਗਈਏ ਖਾਦ ਖੁਰਾਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਜੀਵਨ ਜਿਉਣ ਵਾਸਤੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਭੁਗਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਰਾਕ ਵੀ ਹੈ, ਭੁਗਤ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਅਤੇ ਮੁਕਤੀ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੁਗਤੀ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਸਭ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਜਨ ਕਾ ਰੂਪ ਰੰਗ ਹਰ ਨਾਮ ਜਪਤ ਕਬ ਪਰੈ ਨਾ ਭੰਗ। ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਰੂਪ ਵੀ ਇਹੀ ਹੈ। ਰੰਗ ਭਾਵੇਂ ਕਾਲਾ ਹੀ ਹੋਵੇ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰਦਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਦਾ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ। ਉਹੀ ਮੁੱਖੜੇ ਸੁਹਾਵੇ ਲੱਗਦੇ ਹੈ, ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਹੋਣ। ਅਤੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੱਖੜਾ ਵੀ ਡਰਾਉਣਾ ਲੱਗਦਾ, ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਰੀਦਾ ਤਿੰਨਾਂ ਮੁੱਖ ਡਰਾਵਣੇ ਜਿਨੀ ਵਸਾਰੇ ਉਨ ਨਾਓ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਭੁਲਾ ਤਾ ਭਾਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਤਾਂ ਡਰਾਉਣੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਡਰ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ। ਅਤੇ ਭਗਤ ਜਨ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਾਮ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁੰਦਰਤਾ ਬਣਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਰੂਪ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਬਣਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਹਰ ਨਾਮ ਜਪਤ ਕਬ ਪਰੈ ਨਾ ਭੰਗ। ਭੰਗ ਤੋਂ ਭਾਵ ਹੁੰਦਾ ਵਿਘਨ, ਰੁਕਾਵਟ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਫਲਾਣਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਵਿਘਨ ਪੈ ਗਿਆ ਭਾਈ। ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਕਾਰਜ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਵਿਘਨ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਉਹਦੀ ਮਰਿਆਦਾ। ਪਰ ਹੋਵੇ ਸਿਮਰਨ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਕੱਲੇ ਵਿਖਾਵੇ ਜੋਗਾ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ, ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਮਾਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਾਰਜ ਵਿੱਚ ਵਿਘਨ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ,
सतगुरु आप सहाई हुंदे हन। हर का नाम जन की वड्याई, हर कै नाम जन शोभा पाई। प्रभु दा नाम संत जना दी वड्याई करवाउंदा है। जेड़ा जस भगतां दा होया, प्रभु दे प्यारियां दी जेड़ी वड्याई होई है, वो भाई नाम जपन करके होई है। किन्ने गुरमुख जन आम सधारण मनुख भी जेड़े सीगे सिमरन करन करके वो भी भाई मान प्राप्त कर गए, सत्कार मिले उन्होंने। हर का नाम जन की वड्याई, हर का नाम जन शोभा पाई। प्रभु दे प्यारिया ने नाम जपन करके शोभा पाई है। हर का नाम जन का भोग जोग, हर नाम जपत कछ नाहे बियोग। परमात्मा दा नाम संत जना नू भोग अते जोग बख्शदा है। योग कहिए जुड़ना परमेश्वर नाल, जुगती भी कह लो जुड़ना, ये योग विच आउंदा है। ते किसे चीज़ नू भोगना, किसे नू वरतना, ये भोग कहा जांदा है। सतगुरु कहिंदे पदार्थ दुनिया भर दे ते परमात्मा नाल जुड़ना, ये सारा कुछ वाहिगुरु दे नाम विच्चों ही प्राप्त हुंदा है। हर नाम जपत कश नाहे बेयोग, नाम जपन वाले नू किसी भी प्रकार का बेयोग नहीं हुंदा। बेयोग हुंदा दुख विछोड़ा। जेड़ा नाम जपदा है, सेवा सिमरन करदा है, सतगुरु जी कहिंदे उनू किसी भी प्रकार का दुख नहीं हो सकता। जन राता हर नाम की सेवा, नानक पूजै हर हर देवा। जन राता हर नाम की सेवा, जेड़ा गुरमुख जन है वो नाम दी सेवा विच रचिया होया है। नाम जपना होरना तो जपाउना, सेवा करनी होरना तो कराउनी। संगत जी, इहदे विच कोई गुरमुख जन रंगिया होवे ते उहदे वास्ते सतगुरु जी दा वचन है, नानक पूजै हर हर देवा। ऐसा जेड़ा गुरमुख है ना नाम जपन वाला, उहदी तां भाई पूजा देवी देवते भी करदे ने। हर हर देवा ब्रह्मा विष्णु शिवजी वर्गे भी, जिन्हां नूं दुनिया पूजदी है भी, ये तीन मुख देवते मालक ने साजे संसार दा ढांचा चलाउण वास्ते। हुक्म उस परमात्मा दा वरतदा है जेड़ा भाई सिमरन करदा है, बंदगी करदा है, सेवा करदा है। ये तिन्ने देवते भी उहदी सेवा करदे ने जेड़ा नाम जपण वाला है। किन्नी नाम दी वड्याई दसी है। अगे पातशाह होर बचन करदे हन। हर हर जन कै माल खजीना, हर तन जन कौ आप प्रभ दीना। गुरमुख जना दे पास नाम दा खजाना है, नाम रूपी खजाना, नाम रूपी माल गुरमुख जना दे पास है। क्योंकि परमात्मा ने आप दिता है भाई ये खजाना। हर धन जन कौ आप प्रभ दीना, आप प्रभु ने अपने सेवकां नू नाम रूपी धन दिता है। ते जिन्हां कोले नाम रूपी धन है भाई, सतगुरु जी कहिंदे आए ही संसार विच ओ सफल ने जिन्हां कोले नाम रूपी धन है। बाबा फरीद जी का वचन पढ़ी द, बाबा फरीद जी कहिंदे ने आप लिए लड़ लाए दर दरवेश से, तिन धन जनेंदी माओ आए सफल से। जिन्हां नूं परमात्मा ने किरपा करके अपने लड़ ला लिया ना, अपने नाल जोड़ लिया, बाबा फरीद जी कहिंदे उन्हां दा संसार ते आउणा सफल, ते उन्हां नूं जन्म देण वाली माता भी धन है। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। देखो संगत जी किदां दे वचन गुरबाणी दे, किन्ना सत्कार गुरमुख जन नाम जपण वाले दा आउणा संसार ते सफल है, धनता दे योग है।
ते सेवा सिमरन वाले ने जेडे कोई बच्चा है भावें कोई बच्ची है संगत जी उन्होंने जन्म देने वाले माता पिता भी धन हैं। सतगुरु महाराज कहिंदे नाम रूपी खजाना पर लभदा उन्होंने है जिन्हां दे उत्ते मालक ने आप बख्शिश कीती होवे ये खजाना आप गुरमुख जना नूं दिता है। हर हर जन कै ओट सतानी हर प्रताप जन अवर ना जानी। गुरमुख जना दे कोल परमात्मा दे नाम दी शक्ति है। सतानी कहिए बल सहित परमात्मा दा नाम है ना जेड़ा ये बहुत बड़ी एक शक्ति है भाई जिन्हों नाम दिता है ना मालक ने भी तू नितनेम कर गुरबाणी पढ़ उन्हों शक्ति भी दिती है। भजन करन वाले दी रसना ते रब वहिंदा आके आप फिर वो जो भी बचन कह दे उदा बचन पार ही हो जांदा है। गुरु ये सिमरन दियां बरकतां ने परमात्मा दा नाम जिस दी रसना ते है समझ लो परमात्मा आप रसना ते बैठा है। ताकत भगत जना दी तां परमात्मा ही है होर दुनियादारी दियां ताकतां दी आस नहीं रखदे गुरमुख जन वो परमात्मा वड्डी ताकत है। हर हर जन कै ओट सतानी परमात्मा दा नाम परमात्मा दे प्यारियां कोले बल सहित है ताकत है बहुत वड्डी। हर प्रताप जन अवर ना जानी जेडे गुरमुख जन ने परमात्मा दे जस तो बिना परमात्मा दे प्रताप तो बिना होर किसे नू जानदे ही नहीं। गुरमुख गुरमुख जन सहारा तकणगे परमेश्वर दा होर दुनियादारी दा सहारा नहीं तकिया जा सकता। भाई ये तो जिउंदे जीआं दा भी कई साथ छड्ड जांदे। सतगुरु जी का वचन है नानक कच्चड़िया स्यों तोड़ ढूंढ सज्जन संत पक्कियां ओए जीवंदे विछड़े ओए मोया ना जाई छोड़। कहिंदे आ कच्चड़िया नालों तोड़ प्रीतां भाई कोई पक्का संत जन टोल दुनियादारी तो जिउंदियां विच भी साथ छड्ड जांदी है पर जिहड़ा प्रभु का प्यारा कोई संत जन गुरमुख है साधु महात्मा है जां सतगुरु महाराज ने ये मरण तो बाद विच भी साडा साथ दिंदे हन। इसे करके सतगुरु महाराज कहिंदे प्रभु दे प्यारे परमेश्वर दे प्रताप तो बिना उहदी वडियाई तो बिना होर किसे नू जानन दी लोड़ ही नहीं समझदे। ओत पोत जन हर रस राती सुन समाद नाम रस माती। गुरमुख जन परमात्मा दे नाल इस तरह रचमिच जांदे ने जिमें ताना पेटा पाया हुंदा है। बीबियां ताणी बुनदियां हुण ते रिवाज घट गया अगे आम ही घरां दे विच खद्दर बुनिया जांदा सी भाई धागे दे विच किवें धागा उलझदा सी। इसे तरह गुरमुख जन परमात्मा दे विच भी ताने पेटे वांगू रचमिच जांदे ने रंगे जांदे ने पूरे मिक्स हो जांदे ने ते सतगुरु कहिंदे सुन समाद नाम रस माते ते उन्हां दी सुन समाधि लगदी है जेड़े नाम रस विच मस्त हो जान। भजन करना है सेवा करनी है मस्त हो जा जो मर्जी दुनिया करी जावे जो मर्जी दुनिया कही जाए हर जन राम नाम गुण गावे। प्रभु दे भगत नू चाहीदा सेवक नू चाहीदा वो परमात्मा दा नाम जपे उहदे गुण गावे। जे कोई निंद करे हर जन की अपना गुण ना गवावे। कहिंदे जेड़ा परमात्मा दा भजन करन वाला है जे उहदी कोई निंदिया भी करदा ना वो प्रभु दे प्यारे नू चाहीदा भी किते उहदियां चार गल्लां वध घट सुन के अपना गुण गवा ना लवे। किते कहे भी दुनिया तां बख्शदी नहीं छड्डो खैड़ा ऐं ठीक आ लोकां वर्गे मर्द वो नहीं जो बदलते हैं जमाने के साथ साथ मर्द वो है जो जमाने को बदल देते हैं। भाई दुनियादारी दियां गल्लां बातां सुन के अपना गुण नहीं गवाउणा चंगे बंदिया नू अपनी चंगयाई नहीं छड्डनी चाहीदी। ये ठीक है जिंदगी दे राहां ते चलदे आ कंडे तेरे नाल खैणगे
जदों किसी चंगे कर्म लई तुरोंगे अगे वधोंगे तां कंडे भी खहणगे भाई। जिंदगी दे राहां ते चलदियां कंडे तेरे नाल खहणगे, पर चलदा रही कदे फुल भी सलामा कहणगे, कदे फुल भी सलाम कहिंदे ऐ। भाव ये नहीं भी सारी जिंदगी बंदा दुखी होई रवे, जिहड़ा दुख विच भी मालक नूं याद रखदा भाई, परमात्मा कृपा करदा है सुख भी आउंदे हन। जे दिन है तां रात भी है, ये तां नहीं भी कल्ली रात ही रवे ते दिन ना होवे। जे दुख है तां सुख भी है भाई, जे धुप है तां शाम भी है। ते जिहड़ा धुप दे दुख नूं नहीं सहारदा वह शाम की कदर भी नहीं जानदा की है। जे प्यास ना ना लगे फिर आपां पानी की कदर कानू करिए। गुरमुखो सतगुरु सच्चे पातशाह जिहड़ा बचन करदे हन कि भाई प्रभु दे प्यारियां दी सुन समाधि नाम विच मस्त हो के लगती है। मस्त हो जा, परवाह ना कर दुनियादारी दी, सेवा करनी है, नाम जपना है, मस्त हो जा। बस इदां दा सुभाव बना जिवें परमात्मा दा सुभाव है। वह कदे नाराज ही नहीं हुंदा। किन्नी दुनिया है वो तो दाता लै लै के मुकर भी जाती है, वह फिर भी नाराज नहीं हुंदा। गुरमुख इस धरती ते बहुत दुनिया आई, पर किसे कवि ने बड़ा सोहना लिखिया है, ये दुनिया वांग सरां दे जापे, कोई तुर जांदा कोई आ जांदा, कोई फुल्लां नाल भी हसदा नहीं, कोई कंडियां नाल निभा जांदा। कहिंदे दुनिया सरां दे वांगू है, बड़े आए ते बड़े चले गए, जा भी रहे ने बड़े, आ भी रहे ने बड़े, पर कई तां ऐसे ने फुल्लां नाल भी हस नहीं सकते, सुख विच भी वह कितने खुशी नहीं माण सकते, पर कई ऐसे ने कंडियां नाल भी निभा जांदे ने। भाव यह है कि माड़ियां नाल भी वाह पै जांदा है, कई उन्हां नाल भी निभा जांदे, कई चंगियां नाल भी नहीं रल के रह सकते। गुरमुखो ये अड्डो अड्डी मालक दे सुभा ने, जिहो दा तत् किसे च भरता, क्योंकि जन्मा जन्मांतरां दीआं खेडां ने, जिहो जिहा किसे दा तत् भर दित्ता मालक ने वो बदलिया नहीं जांदा। गुरमुखो सतगुरु महाराज कहिंदे ने मस्त हो जा, बस अपना समा विचार, सेवा करिया कर, सिमरन करिया कर, परमात्मा दे नाल इक मिक हो जा। आठ पहर जन हर हर जपै, हर का भगत प्रगट नहीं छपै। अठे पहर चार पहर दिन दे, चार पहर रात दे। गुरमुखो ये भी ख्याल रखो जेडे पहर ने ना ये सवेरे 6 बजे तो शुरू होंदे है, सवेरे 6 बजे तो 3 घंटियां का एक पहर हुंदा है, 6 to 9 तक पहला पहर, 9 to 12 तक दूजा पहर, 12 to 3 तक तीजा पहर, ते 3 to 6 तक चौथा पहर। ये रात दे ते दिन दे 8 पहर बन जाते हैं। संगत जी गुरमुख जन नूं चाहिदा है पहर रात रहिंदी जागे, मर्यादा विचे लिखिया है। भाव ये कि जदों रात का एक पहर रहिंदा होवे उदों जाग जा, 3 बजे का समा, 3 बजे रात का चौथा पहर हुंदा है, ते 3 बजे उठ इशनान करके जुड़ जा सिमरन विच, भजन विच जुड़ जा। सिमरन करन दा फल की है? 8 पहर जे मालक दा नाम जेड़ा जपदा है भाई, महाराज कहिंदे ओ परमात्मा दा भगत जिथे मर्जी लुक के बह जे छुपया नहीं रहिंदा, परमात्मा उनू प्रगट कर ही दिंदा है। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। गोविंद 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 संग नाम दियो मन लीना। पंचम पातशाह गुरु अर्जन देव महाराज जी बचन करते ने, कहिंदे परमात्मा दा नाम जपदा जपदा नामदेव एक हो गया परमात्मा दे नाल। आड दाम को शिपरो होयो लखीना, कहिंदे अड्डी कौडी दा शिंबा लखां दा हो गया। गुरमुखो दुनिया सत्कार नहीं सी दिंदी,
ਸ਼ੀਂਬਾ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਸ਼ੂਦਰ ਕਹਿ ਕੇ ਉਠਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਭਗਤ ਜੀ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਭਗਤੀ ਕਰਨ ਗਏ, ਜਾਤ ਦੇ ਅਭਿਮਾਨੀ ਪੰਡਤਾਂ ਨੇ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢਤਾ, ਧੱਕੇ ਨਾਮਦੇਵ ਨੂੰ ਮਾਰੇ ਦਿਓਰੇ ਦਾ ਮਾਣ ਕਰਕੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਮੰਦਰ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਹੈ, ਨਾਮਦੇਵ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਕੱਢਿਆ ਬਾਹਰ। ਪਰ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੇ ਮੈਂ ਭਜਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੰਦਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੜ ਸਕਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਸੀ ਨਾ ਮਹਾਰਾਜ, ਫਿਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ? ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੀਂਬਿਆਂ ਦੇ ਘਰੇ ਜਨਮ ਕਾਹਤੋਂ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਇਹ ਕੌਮ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪ ਸਕਦੀ? ਜਦੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਇਤਿਹਾਸ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਐਸਾ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਮੰਦਰ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੀ ਨਾਮਦੇਵ ਵੱਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਘੁੰਮ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਫੇਰ ਦੀਆ ਦਿਹੋਰਾ ਨਾਮੇ ਕਹੋ ਪੰਡੀਆਂ ਨ ਕਹੋ ਪਿਛਵਾਰ ਲਾ। ਨਾਮਦੇਵ ਵੱਲ ਮੰਦਰ ਦਾ ਮੁਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਭਾਵ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਲਈ ਖੁੱਲ੍ਹੇ। ਅੱਧੀ ਕੌਡੀ ਦਾ ਸ਼ੀਂਬਾ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੋਰ ਸੁਣ ਲਓ, ਬੁਨਣਾ ਤਨਣਾ ਤਿਆਗ ਕਹਿ ਪ੍ਰੀਤ ਚਰਨ ਕਬੀਰਾ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਤਨਣਾ ਬੁਨਣਾ ਇਹ ਕੰਮ ਸੀ ਨਾ ਜੁਲਾਹਿਆਂ ਦਾ, ਇਹ ਭਾਈ ਤਨਣਾ ਬੁਨਣਾ ਤਿਆਗ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੀਤ ਪਾ ਲਈ। ਕਬੀਰ ਜੀ ਨਾਲ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਾਤਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹੀ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਬਚਨ ਲਿਖੇ ਨੇ, ਜਬ ਤੇ ਮਾਲਾ ਲਈ ਨਪੁੱਤੇ ਤਬ ਤੇ ਸੁੱਖ ਨਾ ਪਇਓ। ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਜਦੋਂ ਦੀ ਇਸ ਨਪੁੱਤੇ ਨੇ ਮਾਲਾ ਫੜ ਲਈ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਹ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਸੁੱਖ ਵੇਖਿਆ। ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਬੀਰ ਨੂੰ ਦਾਤ ਮਿਲ ਗਈ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਜਾਣਦੀ ਹੈ। ਦੱਦਾ ਆਖੇ ਦੂਰ ਵੜੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਲੀ, ਦੁਨੀਆ ਕੀ ਜਾਣੇ ਜਿੱਥੇ ਫਕਰ ਵਿਰਾਜ ਦੇ। ਸੁਣ ਤੇ ਸਮਾਧੀ ਲੱਗੀ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਧੂ ਸੁੱਤੇ ਆ ਕੇ ਜਾਗਦੇ। ਗੁਰਮੁਖੋ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਬੁਨਣਾ ਤਨਣਾ ਤਿਆਗ ਕੈ ਪ੍ਰੀਤ ਚਰਨ ਕਬੀਰਾ, ਨੀਚ ਕੁਲਾ ਜੁਲਾਹਰੋ ਭਇਓ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਗਹੀਰਾ ਕਹੀਏ ਸਾਗਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਗਹੀਰ ਬਣ ਗਏ, ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਸਾਗਰ ਬਣ ਗਏ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੀਚ ਕੁਲ ਦਾ ਜੁਲਾਹਾ ਸੀਗਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਉਣ ਕਰਕੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਗਹੀਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਇਹ ਨਾਮ ਦੀ ਹੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖੋ। ਰਵਿਦਾਸ ਢਵੰਤਾ ਢੋਰ ਨੀਤ ਤਿੰਨ ਤਿਆਗੀ ਮਾਇਆ। ਰਵਿਦਾਸ ਭਗਤ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਢੋਰ ਢੋਰ ਕਹੀਏ ਮਰੇ ਹੋਏ ਪਸ਼ੂ ਢੋਂਦਾ ਸੀ ਰਵਿਦਾਸ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਸ਼ੂ ਮਰ ਜਾਣਾ, ਅਗਲੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ, ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਜਾਣਾ ਹੱਡਾ ਰੋੜੀ, ਖੱਲ ਲਾਉਣੀ, ਖੱਲ ਲਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਰੰਗਣਾ, ਜੁੱਤੇ ਬਣਾਉਣੇ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿੱਤਾ ਸੀ, ਪਿਤਾ ਪੁਰਖੀ ਚੱਲਿਆ ਆਉਂਦਾ। ਰਵਿਦਾਸ ਢਵੰਤਾ ਢੋਰ ਨੀਤ ਤਿੰਨ ਤਿਆਗੀ ਮਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੱਤਾ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ ਗੰਢਦਾ ਹੈ, ਮਰੇ ਪਸ਼ੂ ਵੀ ਢੋਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਮਾਇਆ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤੀ, ਮਾਇਆ ਦੇ ਮੋਹ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਕਿਰਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਰ ਨਾਲ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਜਪਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਆਉਂਦਾ, ਨਾਲੇ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਗੰਢੀ ਜਾਂਦੇ, ਨਾਲੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ, ਟੁੱਟਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਗੰਢ ਦਿੰਦੇ ਸੀ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਟੁੱਟਿਆਂ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਬੈਠਾ ਗੰਢ ਦਾ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਚਮਿਆਰ ਦੁਨੀਆ। ਭਾਵੇਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਚਮੜੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਚਮਿਆਰ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਟੁੱਟੇ ਚੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗੰਢ ਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਵੀ ਜੋੜ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ। ਰਵਿਦਾਸ ਢਵੰਤਾ ਢੋਰ ਨੀਤ ਤਿੰਨ ਤਿਆਗੀ ਮਾਇਆ, ਮਾਇਆ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤੀ, ਫਿਰ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਆ ਸਾਧ ਸੰਗ ਹਰ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਇਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਏ ਭਗਤ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾ ਲਿਆ ਗੁਰਮੁਖ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ। ਵੈਸੇ ਮਾਇਆ ਤਿਆਗਣੀ ਔਖੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਵਾਨ
साधु का रूप धार के आया। भगत रविदास जी नूं आखन लगा, रविदास आ पारस लै लै भाई, पारस ये पारस विच गुण है, लोहा तांबा चांदी गिल्ट अठ धातां ने, अठां धातां विचों जिन्हों भी ला देंगा वो सारियां सोना बन जाणगियां। मैं चलिया यात्रा, मैनू डर है किते पारस गुम ना जावे, आ तू रख लै, तेरे घर च गरीबी है, क्यों एवें चमड़े नाल मत्था मारदा, अमीर हो जाएगा। रविदास जी कहिंदे रख दिओ जी कोई नहीं, तुहाडी चीज़ है संभाल के रखांगे। संगत जी वो साधु दे रूप विच परमात्मा आया सी, पारस रख के परमात्मा तां चलिया गया। रविदास जी ने माया दे पारस वल ध्यान ही ना दिता, जे हुंदा अपने वर्गा शायद रोटी खवाउण दे बहाने चोरियों भी कढ लैंदा भी इन्नी कीमती चीज़ है कातों छड्डीए। पर भगत रविदास जी ने माया दा त्याग कीता सी, तिन त्यागी माया, कोई ध्यान नहीं दिता भी इन्नी कीमती चीज़ पारस पे। काफ़ी समा लंघ गया, परमात्मा साधु दा रूप धार के फिर आ गया, आके वेख्या रविदास फिर उस हालत विच है। साधु दे रूप विच रब कहिंदा रविदास वो भाई तैनू पारस दिता सी मैं। रविदास जी कहिंदे जिथे रखिया सी उत्थे ही पिया होना है, लब लो तुसी। पारस दे भगवान परखिया जद रविदास दे ताई, कई सालां दे बाद आखिया मेरी चीज फड़ाई, कई सालां बाद आया सी भगवान भी लिया मेरा पारस दे। रविदास जी कहिंदे जिथे रखिया महाराज उत्थों ही चुक लो, जदों वेख्या पारस उत्थे ही पिया। गुरु भगवान फिर साधु दे रूप विच आया सी, कहिंदा है कि रविदास तैनू पारस दिता सी भाई, ये पारस तू वरतदा ते अमीर हो जाना सी, क्यों कखा कान्यां दी छपरी पा के बैठा है। रविदास जी आखन लगे महाराज ये दुनियादारी दी माया दा रंग का तो चढ़ाने हो, जे रंगना ही है तां अपने नाम विच रंगो, जे देना ही है दात ता नाम रूपी दात दिओ, सोने चांदी दे चक्कर विच मैनू का तो पा रहे हो। भगवान ने परखण दे वास्ते पता की कीता, लै रविदास तू नहीं भाई कम लिया फिर भी तू मेरी चीज की संभाल कीती है, लिया मैं तेरा कम कर देना। जिन्ने संद पए सी आर रंबी सूई जो भी हुंदा समान मोचियां दा, सारे संदा नू पार सलाता, सारे सिउने दे हो गए, सारे सिउने दे हो गए। इस गल की गवाही गुरबाणी भरदी है। भगवान ते चलिया गया, फिर रविदास जी कोले कोई गुरमुख आया, आके कहिंदा रविदास आ मेरी जुत्ती गंढ भाई टुट गई। रविदास जी कहिंदे मैं नहीं गंढदा, क्यों भाई? कहिंदे परमात्मा नू मेरी ये किरत मंजूर नहीं सी, उन्हें की कीता है परमात्मा ने मेरे संद सिउने दे बना दिते, हुण आर नहीं जेह तो पाओ नहीं रंबी ठाओ रोपो। कहिंदे ना तां आर है ना रंबी है ना सूई है, ते सिउने दी रंबी ते सूई चमड़ा नहीं कटदी, फिर केवल ते केवल नाम जपन विच ही लग गए। देखो परमात्मा दे भाणे च रहिंदे सी, माया दे त्यागी सन तां ही उन्हां दा सत्कार होया। भगत नामदेव जी, भगत कबीर जी, भगत रविदास जी तिन्हां दा जिक्र कीता है। इन्हां वल वेख के देखो रविदास टवंता ढोर नीत तिन त्यागी माया, प्रगट होवा साध संग हर दर्शन पाया, सैन नाई बुतकारिया ओह घर घर सुनिया, हिरदय वसिया पार ब्रह्म भगता मह गणिया। सैन नाई सी गुरमुखो, घर घर जाके मुठ्ठी चापी करदा, बुतियां बनाउंदा सी, मूँह सिर मुन्न के लोकां दी सेवा करदा सी, पर जदों एक दिन सतसंगत कीती ऐसा प्यार बनिया गुरमुखो, परमात्मा दे दीदार हो गए, परमात्मा आप सैन नाई दे थां ते राजे दी सेवा करन वग गया। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। सैन नाई बुतकारियां ओह घर घर सुनिया,
हिरदा वसया पार ब्रह्म भगता मह गणिया। वो लोगों की सेवा करन वाला सैन नाई भी भगतां च गिणिया गया। यह विद सुनकै जटरो उठ भगती लागा। ये जिन्ने भगत होए सी इन्हां बारे सुन के गुरमुखो परमात्मा की वड्याई प्रभु की शोभा सुन के कहिंदे एक जट भी उठ के भगती च लग गया। यह विद सुनकै जटरो एक जाट उठ के भगती च लग गया। वह केड़ा है? वो है भगत धन्ना जी आखो सतनाम। श्री वाहिगुरु। भगती कीती मालक दी, बंदगी कीती उनू शरदा नाल कीता याद, ता फिर गुरबाणी विच लिखता गुरु अर्जन देव महाराज ने, यह विद सुनकै जटरो उठ भगती लागा, मिले प्रतख गुसाई आ धन्ना वडभागा। कहिंदे प्रतख रब आप इहदे घर चा के इहनू मिलिया सी आखो सतनाम। श्री वाहिगुरु। देखो ये भगतां दा जिक्र कीता है क्योंकि सुखमनी साहब विच पंक्ति आई है, हर का भगत प्रगट नहीं छपै। कहिंदे प्रभु दी भगती करन वाला जिथे मर्जी लोके वह जे परमात्मा ने उहनू प्रगट कर ही देना है, वह लुकिया नहीं रहिंदा। अगे गुरु अर्जन देव महाराज फिर बचन करते हैं, हर की भगत मुक्त बहु करी, नानक जन संग कीती तरी। सतगुरु जी बचन करते हैं प्रभु की भगती ने बहुत जीव मुक्त किते ने। हर की भगत मुक्त बहु करे, बहु कहिए बहुते, प्रभु की भगती ने बहुत नू मुक्त किया। किन्या नू मुक्ति प्राप्त होई है गिने नहीं जा सकते। तारे तो गिने जा सकते हैं आकाश दे, पर जेड़े गुरुआं ने तारे, भगतां ने नाम ने तारे ने, वो नहीं गिने जा सकते किन्या कदा भला किया। संगत जी, परमात्मा की भगती ने बहुत जीव मुक्त किते। नानक जन संग केते तरे, जेडे कोई गुरमुख जन प्रभु की बंदगी करन वाले हन, उन्हां दी संगत करके किन्ने तर गए। जिन्नी नाम ते आया गए मसकत काल, नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल। सतगुरु गुरु नानक साहब भी बचन लिख गए हन कि जिन्हां ने भाई नाम ते आया वो अपनी घालना अपनी मेहनत मसक्कत सफल कर गए। कल्ले आप नहीं तरे, वह भगती करन वालियां दे नाम जपन वालियां दे मुख तां दरगाह च उज्जल हुंदे ही ने। केती छुट्टी नाल होर भी किन्नी दुनिया उन्हां दे नाल बंधना तो छुट गई, मुक्ति मिल गई गुरमुख। यह सिमरन की ताकत है, हर की भगत मुक्त बहु करे, नानक जन संग केते तरे। गुरु अर्जन देव महाराज कहिंदे जेड़ा कोई परमात्मा दा जन है गुरमुख जन है, उहदी संगत करके भी किन्ने पुरश तर गए हन। मार जात एहो हर को नाम, काम तेन हर हर गुण गाम। ये पाठ भाई कट्ठा करना, पार जात कट्ठा कहना। पार जात एक कल्प ब्रिश है गुरमुखो, कल्प ब्रिश। वैसे इंद्रपुरी दे विच मन्या जांदा है भी ये मन दियां भावनावां पूरियां करदा है, पर सतगुरु गुरु अर्जन देव महाराज सच्चे पातशाह बचन करदे ने, कहिंदे परमात्मा दा नाम ही कल्प ब्रिश है भाई। सारे फल नाम जपण वालियां नू मिलदे ने, हर पक्ष तों सतगुरु सहाई हुंदे ने। पार जात एहो हर को नाम, परमात्मा दा नाम है जेड़ा ये कल्प ब्रिश है, पार जात है। संगत जी, काम धेन हर हर गुण गाम। काम धेन भी ये कहा जाता है भी काम धेन गऊ है जो स्वर्गां विच रहिंदी है, ते वह भी कहिंदे मन वांछत फल पूरे करदी है, मन दियां भावनावां पूरियां हुंदियां। पर सतगुरु महाराज गुरबाणी गुरुआं दी ये नरकां सुरगां तो ता बहुत उच्ची गल कर रही है। नरक सुरग तो आम गल्लां ने गुरमुखो। सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे क्या नरक क्या सुरग विचारा, संतन दो रादे। कहिंदे संत जना ते तां नरक सुरग रद्द करते, वो तो करदे ने सचखंड दी गल, परमेशर दी गल। संगत जी,
इत्थे महाराज कहिंदे ने भाई काम धेन हर हर गुण गाम, तू हरी परमात्मा प्रभु दे गुण गाया कर, यही तेरे मन की भावना पूरी करूँ, इच्छा पूरक सर्व सुख दाता हर, जा कै वस है काम धेना। कहिंदे तू काम धेन गऊ की गल छड, उनू याद कर जिन्हें काम धेन गऊ पैदा की, वो मालक ही है ना सब दाता सब शक्तियां बनाने वाला, फिर उस परमात्मा दे नाल जुड़ पाई। सो ऐसा हर त्याईया मेरे जीअड़े ता सर्व सुख पाव है मेरे मना, जिस परमात्मा ने सारिया शक्तियां सब चीज़ां बनाईया उस परमात्मा नू त्याएंगा ता मेरे मना तैनू सारे सुख मिल जाएंगे। सब ते उत्तम हर की कथा, नाम सुनत दर्द दुख लथा। संसार विच कथावां बड़ियां ने, साखियां कथा कहानियां इतिहास बड़े ने, पर गुरमुखो जेड़ी परमात्मा दी गल करनी है ना, ये सारिया तो उत्ता दर्जा है, उच्चा दर्जा सब तो, सब ते उत्तम हर की कथा। आ जेड़ी तुसी सुन रहे हो ते दसा तो महाराज कथा करन दी सेवा ले रहे ने, आप जी तो सुनन दी सेवा ले रहे ने, ये अज अपना कीता होया कर्म सब तो उत्तम है भाई। सतगुरु महाराज कहिंदे ने ये सारिया तो उत्तम है प्रभु दी कथा, नाम दी कथा, इनू सुनन दे नाल दुख दर्द शरीर दे ले जांदे ने, कथा सुनन नाल पाप उतर जांदे ने, सुन हर कथा उतारी मैल, महापुनीत भए सुख सैल। प्रभु दे नाम दी कथा सुन के कहिंदे अपने मन दी मैल उतारी, किते ना होवे भी दुगनी चढ़ा के वग जाइए। गुरमुखो मन नू जेड़ी मैल लगी है इनू लाउणा है आपां नाम दी कथा सुन सुन के, इस कथा नू सुन के महापापी भी तर गए, मुगद पत्थर भी तर गए। संगत जी सतगुरु सच्चे पातशाह दा जेड़ा वचन है कि परमात्मा दी कथा सब तो उत्तम है, इनू सुन के दुख दर्द लथ जांदे हन। नाम की महिमा संत रिद वसै, संत प्रताप दुरत सब नसै। नाम दी महिमा संतां दे हिरदे विच वस रही है, जेड़ा कोई सुची आत्मा है पवित्र आत्मा गुरमुख जन है उहदे हिरदे विच केवल नाम दी महिमा है, प्रभु दी महिमा है भाई, ते इस महिमा दे करके संत जनां दा प्रताप हुंदा है, सारे दुख दर्द नस जांदे हन। संत का संग वडभागी पाईऐ, संत की सेवा नाम त्याईऐ। ये तां सच है भाई कि संतां दे हिरदे विच प्रभु दी महिमा है, महिमा प्रभु दे नाम करके ही उन्हां दा प्रताप है, जस है दुनिया विच, पाप नसदे ने, पर संतां दा संग ये भी किसे वड्डा भागां वाले नू प्राप्त हुंदा है। गुरु अर्जन दे महाराज बचन लिख गए, संत का संग वड्डभागी पाई है, कोई सतसंग होवे, कोई साधु संत रब दा प्यारा होवे, उहदी संगत भी गुरमुखो वड्डे भागां नाल प्राप्त हुंदी है, ते संतां दी सेवा करके परमात्मा दा नाम त्याउणा हुंदा है, संत की सेवा नाम त्याई है। गुरमुखो सतसंगत विच आ के नाम परमात्मा दी गल चलदी है। अगे सतगुरु होर बचन करदे हन, नाम तुल कछ अवर ना होई, नानक गुरमुख नाम पावै जन कोई। नाम तुल कछ अवर ना होए, संसार विच वस्तां बड़ियां ने, चीज़ां बड़ियां ने, पर महाराज कहिंदे नाम दे तुल कोई भी नहीं, तुल तो भाव है बराबर, नाम तुल कछ अवर ना होए, नाम दे बराबर ना तां कोई मिठा है ते ना ही कोई महंगी वस्तु है। गुरमुखो पातशाह कहिंदे नाम दे बराबर दुनिया च होर कुछ भी नहीं है, नानक गुरमुख नाम पावै जन कोए, पर सतगुरु कहिंदे कोई विरला ही है गुरमुख जिन्हें सतगुरु दे कोलों नाम दी दात प्राप्त कीती होवे। भाई गोपाला
छेवें पातशाह नूं जदों जपजी साहब का पाठ सुनाउण लगा सी गुरमुखो तां सतगुरु सोचदे ने इहनूं की दईए की दईए। बड़ियां सोचां सोचियां स्वर्ग इंद्रपुरी ब्रह्मपुरी कुछ भी फिर नाम दे बराबर नहीं आ सकी। दुनिया दे पदार्थ भी नाम दे बराबर नहीं आ सके। तां गुरु हरगोबिंद साहब महाराज ने सोचिया क्यों ना गुरु नानक दी गद्दी ही इहनूं दे दईए। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। सतगुरु गुरगद्दी तों हेठां नूं उतरन लग गए पर सतगुरु महाराज तां दयाल हो गए ना खुश हो गए भी इहनूं गुरगद्दी दईए। पर भाई गोपाला सोचदा मन च कहिंदा जे सतगुरु जी ने मैनूं पुछिया ना वी की मंगदा मंग मैं सतगुरु तों घोड़ा मंग लूं। कहिंदा उह इत्थे ही खलोता गुरमुखो इत्थे ही खलोता कहिंदा घोड़ा मंगांगा महाराज तों। ते जदों महाराज सोच विचार के गुरगद्दी तों हेठां नूं उतरन लग गए कि गुरगद्दी दे लै कहे ने शुद्ध जपजी साहब दा पाठ सुनाया ये मन च फिर सतगुरु ते शंका कर बैठा। कहिंदा लै मैं तां सोचदा सी घोड़ा मंगांगा ये तां लगदा उठ के जाण लगे ने लगदा मैनूं सरोपा भी नहीं देना इहनां ने। फिर सतगुरु महाराज बैठ गए उत्थे ही इन्हें पाठ सुनाया। महाराज कहिंदे भाई गोपालिया जिवें तू शुद्ध गुरबाणी का पाठ किया है असी तैनूं गुरु नानक दी गद्दी देण लगे सी पर तू दुनियादारी दी माया ते ही खलोता है। तू मन सोचदा सी घोड़ा मंगांगा ओ एक घोड़ा की सारी दुनिया तेरे अगे झुकदी लखां अरबां घोड़े खरीद लैंदा भावें सब कुछ तेरे ही हो जाना सी पर तू जपजी साहब का पाठ जे किते परमात्मा नाल सुरत जोड़ के कर दिंदा तैनूं गुरु नानक दी गद्दी दे दिंदे। चलो कोई भी घोड़े की इच्छा है ना। फिर महाराज ने घोड़ा दिता सोने की काठी पा के गुरमुख नाल माया दिती ते नाले बचन भी कीता सी कहिंदे तू मुक्त हो जाएगा भाई। वो होया भी गुरमुखो कहन दा भाग के नाम दे बराबर तां संसार च कुछ भी नहीं। छेवें पातशाह गुरु नानक दी गद्दी देण लई तैयार हो गए ये नाम दी महिमा है। इसे करके वार वार आप जी नूं बेनतियां करी दियां मैं भी विचों ही हाँ कि आपां सारे मन दियां इशामां तों उपर उठ के सिमरन करिए सेवा करिए परमात्मा दी संगत दी नाम जपिए अकाल पुरख दा। उदों मन च कोई इच्छा ना रखो क्योंकि आपां तां निक्कियां मोटियां चीज़ां ही सोचते रहिंदे हां मालक ने की पता किड्डी क बख्शिश करनी है गुरमुखो। उहदे भाणे च राजी रहना सिखो जो उहने देना है बस उहनूं खुश खिड़े मत्थे प्रवान कर लो। यही गुरु घर दी मर्यादा है यही गुरसिख दी रौह रीति होनी चाहीदी है। सो दूसरी अष्टपदी दी अज संपूर्णता होई है। अगे सतगुरु दी पावन बाणी दी विचार महाराज समा बख्शिया कल नूं करांगे जी। होई भुल चुक दी खिमा बख्शियो सारी संगत दा बहुत बहुत धन्नवाद। आखो जी नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला।